अबे मेरे तो नहीं। क्या नाम रखेंगे हम लोग इसका? हाँ? इसका क्या नाम रखेंगे? इतना नाम थोड़ा इस साइड बैठो ना। अबे इतना नाम क्या तो बताऊँ? हाँ। इतना नाम रखते हैं उड़ैन। हुरैन। अल्लाह, बिल्ली का नाम हुरैन रखेंगे? हाँ। अभी हमें कैसे पता कि ये गर्ल है क्या बॉय है? डाले। गर्ल है। हाँ। तुमको पता है ये गर्ल है? हाँ। क्यों? छोटी बच्ची लोग कोई नहीं रहते, डल रहते। छोटी बच्ची लोग बॉय नहीं रहते। यहाँ पे बैठो, आप बिल्ली के पास बैठो। आपको बिल्ली पसंद है? हाँ। क्यों? क्योंकि बिल्ली बहुत क्यूट होते हैं, मारते नहीं, बंजा नहीं मारते। हाँ, अगर वो पंजा मारेगी तो कभी? मैं तो छोटी लगती। हाँ? क्यों ना मैं तो क्यों कर रही हूँ? अल्लाह, उसको मार लगा है जैद। कहाँ लगा है? ये देख उसके फेस पे क्या दूध है।